फैक्ट नंबर 1, लायर बर्ड नाम की एक ऐसी पक्षी है जो किसी की आवाज का हूबहू नकल कर सकती है। फैक्ट नंबर 2, बाज 3.2 किलोमीटर दूर अपने शिकार को देख सकता है। फैक्ट नंबर 3, संसार की सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी बर्ड बाज है जो 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकती है। जब यह डाइव लगाती है तब इसकी गति 360 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। फैक्ट नंबर 4, आपको जानकर हैरानी होगी, बाज एक ऐसा शक्तिशाली पक्षी है जो लगभग 6 किलो का वजन उठाकर आकाश में उड़ सकता है, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है। फैक्ट नंबर 5, विज्ञानम के अनुसार चिड़िया भी उड़ने वाले डायनासोरों का ही एक रूप हैं।